सुशांत सिंह राजपूत की मौत को 2.5 महीने से ज़्यादा का वक्त बीत चुका है, लेकिन उनके चाहने वाले आज तक उन्हें नहीं भूल पाए हैं। एक तरफ जहां सुशांत की मौत की जांच सीबीआई कर रही है, तो वहीं दूसरी तरफ हर दिन सोशल मीडिया पर सुशांत को लेकर ट्रेंड चलाए जा रहे हैं। सुशांत की पूर्व गर्लफ्रेंड अंकिता लोखंडे भी अभिनेता की मौत के बाद से शोक में है। इन दोनों वो दिवंगत अभिनेता के परिवार के साथ न्याय की लड़ाई में उनका साथ दे रही हैं। हाल ही में अंकिता ने एक भावुक पोस्ट के जरिए सुशांत को याद किया। अंकिता लोखंडे ने इंस्टाग्राम पर एक वीडियो साझा किया है। ये वीडियो तब का है जब सुशांत और अंकिता रिलेशन में थे और दोनों साथ छुट्टियां मनाने गए थे। इस वीडियो में सुशांत पैराग्लाइडिंग करते हुए नजर आ रहे हैं। इस वीडियो को साझा करते हुए अंकिता ने एक शायरी के जरिए अपनी बात कही है। इस शायरी को लिखने के साथ अंकिता ने बताया कि इस वीडियो को आदित्य ने रिकॉर्ड किया था। अंकिता ने लिखा कि ये हमारी एक साथ बिताई गई वैकेशन की वीडियो है। गौरतलब है कि सुशांत और अंकिता की मुलाकात धारावाहिक पवित्र रिश्ता के सेट से हुई थी। इस दौरान दोनों के बीच प्यार हो गया। सुशांत ने अंकिता को एक रियलिटी शो में प्रपोज भी किया था। दोनों ने एक साथ 2 फ्लैट भी खरीदे थे और फिर साथ में रहे थे, लेकिन किन्हीं वजहों से ये रिश्ता टूट गया।